हे गाइस, मैं आप सभी का छोटा भाई विष्णुराज। तो गाइस देख सकते हो हमारे साइड बहुत जोर से बारिश हो रही है भाई, देख सकते हो भाई। और मैं भी बैठा हूँ अपने गाड़ी पे भाई, देख सकते हो। अब हमें लगता है एक सप्ताह तक हमारी काम छुट्टी रह सकती है भाई, देख सकते हो भाई। कितना जोर से बारिश हो रहा है भाई, देख सकते हो यार। और खुशी की बात है भाई, इस बार हमें लगता है कि आम जरूर ही फलेंगे भाई, क्योंकि सही टाइम पे बारिश हो चुकी है भाई। और भाई लोग, आप लोग इस वीडियो को कहाँ कहाँ से देख रहे हो कमेंट में जरूर बताना। और आपका साइड बारिश हो रही है कि नहीं उसको बिल्कुल बताना भाई। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टाटा बाय बाय।